ايوه تعرفون من هالشخص يا مदर फकर لك وين الويد ولا لك وين الدخ हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू अनदर वीडियो। ये जो आप पपीज़ देख रहे हैं वीडियो में, बहुत ही अच्छी क्वालिटी के सुपरलेटिव क्वालिटीज़ के पपीज़ हैं, ट्राई कलर में, शिट्जू के। बहुत ही कॉम्पैक्ट बॉडी साइज़ वेट है बच्चों का। और अगर कोई भी क्वेरी है, अगर किसी भी कस्टमर को अगर या क्लाइंट को लेना है किसी भी स्टेट में, तो कांटेक्ट कर सकता है। डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा और फेसबुक का भी, और मेरा फ़ोन नंबर, व्हाट्सएप वगैरह। सो ये जो पपीज़ हैं, ये 6 पपीज़ थे, जिसमें 2 मेल और 4 फीमेल अभी थे। और जिसमें से पपीज़ अभी मेरे पास अवेलेबल है 1 मेल और 2 फीमेल। अगर किसी को भी चाहिए तो कांटेक्ट कर सकते हैं। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll